अस्सलाम वालेकुम वीवर। ए पीछे तुम देख रहे हो 26 हार्स पावर का ब्लैक गोल्ड इंजन। ये जनाब इन स्टार्ट करके तुम दिखाने हैं कि ये किस तरह आटा चक्की मशीन के नाल वर्क करता है। आज की वीडियो बहुत ही शानदार। असी जनाब तुहानू ओल्ड कल्चर ते मबनी पिंडां दे विच गरिया गरिया गली गली जाके लभने हैं। वीडियो ते बहुत मेहनत करने हैं ते वीवर में रिक्वेस्ट करांगे कि चैनल नू जरूर सबसक्राइब करना ते इस वीडियो नू ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना ताकि तुहानू असी बर वक्त पंजाब का ओल्ड कल्चर दिखाते रहिए। हुण चलने हैं जनाब इंजन नू स्टार्ट करने हैं। ये 26 हार्स पावर का जनाब डस्का कंपनी का बनाया ब्लैक गोल्ड इंजन तो ये जो कि वर्क करेगा आटा चक्की मशीन के नाल। आज की वीडियो बहुत ही शानदार। हुण जनाब चलने हैं इंजन नू स्टार्ट करने। अग शग लाओ मैनू ना आग क्यों लानी है? बड़े पहला गेदा एक दफा हो गया ना मोड़े के नाल ट्यूनिंग होंदी रहती। हुण हौला यो छपारा और छत ये बात और हौला ये चलो पहला इसमें बीट चढ़ा देगा। मार पंप पंप